हाँ बैठ जाओ। अब तुम बताओ पालतू जानवरों के नाम। गाय, भैंस, बकरी, कुत्ता। हाँ बैठ जाओ। अब तुम बताओ पालतू जानवरों की विशेषता। 2 सींग होते हैं, 4 पैर होते हैं, 2 थन होते हैं, 4 हाँ थन बकरी होते के सही है। हैं। 1 पूंछ होती है, 2 कान होते हैं, 2 कान होते हैं, 2 सींग होते हैं। अब मैं आपको नहीं जानवरों से मिलने वाली खाद्य सामग्री के बारे में बताऊंगी। यस मैम। हमें जानवरों से क्या क्या मिलता है। 1 नंबर क्या मिलता है, दूध। दूसरे नंबर दही। तीसरे नंबर छाछ। चौथे नंबर मक्खन। अब आपको बताना है कि कौन से जानवर पालतू है और कौन से जानवर जंगली है। मैं आपको नाम बोलूंगी, आपको बताना है कौन सा क्या है। हाथी क्या है, जंगली जानवर। गाय क्या है, पालतू जानवर। शेर क्या है, जंगली जानवर। भैंस क्या है, पालतू जानवर। बकरी क्या है, पालतू जानवर। बिल्ली क्या है। अब मैं आपको पूछूंगी कि सबसे वफादार जानवर कौन सा होता है। कुत्ता। सबसे ज्यादा पाले जाने वाला जानवर कौन सा होता है। गाय और भैंस, भेड़ और बकरी। भेड़ से हमें क्या क्या मिलता है, कोई खड़ा होकर बताओ। खड़ा हो। भेड़ है। ऐसा कौन सा जानवर है जो सबसे तेज भागता है। घोड़ा। जो भारी सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए काम आता है। रेगिस्तान का जहाज किसे कहते हैं।